मोरंगवा लाओ रे। का कहो मिस्त्री? अरे ये कहाँ से गया अचानक से यार? सही तो कहीं का कहे है? अरे मोरंग लाओ कयान। वो मोरंग अरे यार। अच्छा ठीक है राय दे अभी मोरंगवा छोड़। हाँ। तब तक ईटा चल ले आओ। तो चल में। हाँ। उठाओ। चलो लेके चलो। पकड़े। हाँ पकड़े। कहाँ गए हो? चालू करो। वह कहाँ घुसर के ले जात हो यार? गाड़ी अपना लगबे। अरे घर में ले चले खवाए। अरे यार पहले बता देते थे। आएगा चलो सीधा लेके कहाँ गए हो? चलो गाड़ी चलो घर में। ए कहाँ जात हो यार? पैदल चले खाए। तू ही तो कहो घर में चले खाए। अरे समझ पंडू नहीं उतरो। यार पकड़ो इटवा यार। चलो लेके चलो सीधा ले चलो यही गिरा रुक जाओ। अरे देखो। ला यार इटवा में क्या कर रहे हो? अरे वह कहाँ चला गए हो यार? छोड़ो ये हमारा काम हुआ है। टेस्ट क्यों ले रहे? अरे भग कहाँ गए हो? मुँह का बांधा थो यार। झूला झूले पतंग उड़ जाए आज झूला पतंग उड़ अरे यही कहाँ झूला झूला था यार? अरे यार कौन डार गिरा तो कहीं ला झूल ली। अरे ये पैसा लो। अरे हमारे मदियम कहाँ पे गया? तो कहीं तो लिया ससुर कहीं झलुआ झूले मन कर। चलो दवाई करो। चल कहाँ गए हो? भाग जाता बार देखो वैसे पटरा मंगाए रहे ना वही तक ना लाए। हाले चिल्लाओ ना पट रहा ले। अरे ये कहाँ गए ओए? कहाँ चढ़ा है यार? तम्बाकू खा लिया यार। परा चढ़े कर। कहाँ गए? अरे पीछे हम कहाँ से लस गए? निकल। चिल्ला में तम्बाकू खावे ना हम खावे निकल यार। वही कहाँ गए है यार? तम्बाकू नहीं खा देते। अरे उतर भाई उतर काम करा कुछ। अब आई तो करेंगे अपना खड़ा आओ। अरे अपना भागा कर था हमें बोला था ये दवलिया देखो पहले। अरे हमें जोड़े खा यार। क्या कहूँ? पानी लेकर कहाँ गए? अरे फिर भाग गई। ये ससुर देख तो चिल्ला थे तो हमरे खसिया आवत है। ये अपने आप के बड़का मिस्त्री समझे। अरे यार तो पानी मांगे ना मसाला भरा था। चिल्लाना यार मिस्त्री तू है यार तो पैसा दी कितना दी था? बहुत होएगा बाप समान हम नहीं तो मार दी तुम्हें लड़के बहुत ही दी था पैसा। मार दे। तो घर में एकदम से पौरा हमारे ना अरे वहां कहां से तू एकदम से पौरा में काम ना कर। अबे तो भेजिया जब भाई बवाल अरे तो दिया सर। अरे अपने तो लेके कूद गया। अरे यार कहां ले गए हो? हम खासन तो अपने सतवा तो हुआ आएंगे। अरे तू ही तो लेके आया हो यार। निकलो तू ही खासे हम लेके आया हो। अरे चूतिया